अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान का एक और चमकता सितारा डूब गया। जी हाँ, बात कर रहा हूँ अवैस गोंदल की। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन। अवैस गोंदल जो कि 2 दिन पहले सलाबी रेले में बह गए। अल्लाह ताला अवैस गोंदल की कामिल मग़फ़िरत फरमाए और अल्लाह ताला अवैस गोंदल को जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मुकाम अता फरमाए और अल्लाह ताला अवैस गोंदल के घर वालों को और उसके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन। चलिए आज दिखाते हैं आपको अवैस गोंदल की आखिरी वीडियो। इंडिया वाले हो जिवें तुसी फ्रीजर खोले पानियां दे विच है ते मोटे मोटे पानी पर ठंडा इंज जिवें फ्रीजर खोल छड़े है। कसम खुदा दी बड़ा ठंडा ते ओ साफ भी जानना पिया। ओ वेख लो बेशक ओ साफ भी